आओ आओ, रंग बिरंगी चूड़ियाँ लो। हरी, लाल, पीली, नीली, सब सस्ती और प्यारी है। गरीब रानों की चूड़ियाँ ले लो। जंगल के जानवर और पक्षी उसके गीत सुनकर रुकते हैं। खरगोश, तोता, बिंदिया चिड़िया सब उत्सुक होकर रानों के पास आते हैं। रानो बहन, ये तो सच में बहुत सुंदर चूड़ियाँ हैं। कितने में दोगी? भाई खरगोश, गरीब हूँ लेकिन दिल बड़ा है। तुम चाहो तो 2 दाने गाजर के दे देना। मैं पैसों से ज्यादा अपनापन चाहती हूँ। अरे वाह, तुम तो सबसे अलग हो। लोग पैसा चाहते हैं और तुम दोस्ती व प्यार चाहती हो। हाँ तोता भाई, पैसा तो मिट्टी है मगर अपनापन ही असली दौलत है। अगर तुम सब खुश होकर ये चूड़ियाँ पहन लो तो वही मेरे लिए सबसे बड़ा इनाम है। जब सब पक्षी खुशी खुशी चूड़ियाँ चुन रहे थे तभी एक पेड़ की ऊंची डाल पर कालू कौवा बैठा सब देख रहा था। ये रानो तो सबको मुफ्त में चूड़ियाँ बांट रही है। क्या बेवकूफ है। अगर ये सारी चूड़ियाँ मेरे पास हों तो मैं इन्हें गांव-गांव बेचकर खूब पैसा कमा लूं। लाल, हरी, पीली सबकी बड़ी कीमत मिलेगी। कालू कौवा अपनी लालच भरी आंखों से रानो को देखता रहा। उसकी चोंच पर शातिर मुस्कान थी। लो बहन, पहन कर देखो, ये हरी चूड़ियाँ तुम्हारे हाथों पर खूब जचेंगी। और तुम तोते भाई, अपनी बीवी के लिए ये लाल चूड़ियाँ ले जाना, उसे बहुत खुशी होगी। एक दिन लाल तोता जंगल में उड़ता हुआ आया। उसने जोर से चहककर सब पक्षियों को एक बड़ी खबर दी। सुनो सुनो सब पक्षियों, आज जंगल में बड़ा मेला लगने वाला है। झूले, खेल, मिठाई और बहुत सारी मजेदार चीजें होंगी। तुम सब अपनी तैयारी कर लो, कोई पीछे ना रहे। और हाँ, इस मेले में एक कीमती कोहिनूर हीरे की प्रदर्शनी भी होगी, जिसे देख सबकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। वाह, मेला कितनी मजेदार बात है। मैं तो झूले पर सबसे ऊंचाई तक झूलूंगी। मुझे तो मिठाई और खेल देखने का बेसब्री से इंतजार है। मैं मिठाई वाले स्टॉल पर सबसे पहले पहुंचूंगी। और हाँ, कोहिनूर हीरा भी देखना भूलूंगी नहीं। झूले, खेल और कोहिनूर हीरा, मेला तो बहुत मजेदार लगेगा। लाल तोता की ये खबर सुनते ही जंगल में हलचल मच गई। लेकिन पेड़ की ऊंची डाल पर कालू कौवा बैठा सब देख रहा था। ये हीरा, कोहिनूर हीरा। रानो और बाकी जानवर इसकी कद्र नहीं जानते। पहला काम, मुझे चुपके से मेले में जाना होगा ताकि कोई मुझे देख ना पाए। फिर मैं देखूंगा कि हीरा कहाँ रखा है और धीरे धीरे सावधानी से इसे चुरा लूंगा।